एक बार रेगिस्तान में सब ऊंट और हिरन प्यास से बेहाल हो गए। तभी तीन दोस्त बंदर, गधा और तोता उनकी मदद करने निकले। बंदर ऊंचे पेड़ पर चढ़कर जादुई फल तोड़ लाया जिनसे पानी झरने लगा। गधा अपनी पीठ पर झरने का पानी ढोकर तालाब में भरने लगा। तोता आसमान में जाकर बादलों को गीत सुनाकर बरसने पर मजबूर कर देता है। सब जानवर बच जाते हैं, पर तोता दुखी था, किसी ने उसकी फोटो शेयर नहीं की। अब लाइक और सब्सक्राइब भी कर दो।